केतन चावड़ा। आज हम बात करेंगे यॉर्निंग के बारे में, जिसे जम्हाई आना भी कहते हैं। अगर आपको ये तकलीफ है तो इसके लिए बहुत ही आसान सा उपाय है। यॉर्निंग यानी जम्हाई आने की ट्रीटमेंट के लिए आपको आपके लेफ्ट हैंड साइड के फ्रंट साइड पे P6 पॉइंट पे मेथी का दाना सर्जिकल टेप से लगाना है। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारी वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हैं। धन्यवाद।